एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लवतार भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सह स्याण पालक हो हे ता इक न चले नाल किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया गुण गोविंद गायो नहीं गुण गोविंद गायो नहीं जन्म अकार चिकीन कहो नानक हर पज मना जेह विद जल को मीन जेह विद जल को गुण गोविंद गायो नहीं गुण गोविंद गायो नहीं जन्म अकार चिकीन कहो नानक हर पज मना जे विद जल को मीन जे विद जल को बिखियन सो काहे रचियो निमख न होए उदास कहो नानक पज हर मना पर न जम की पास तरना पो यूं ही गयो तरना पो यूं ही गयो लियो जरा तन जीत कहो नानक पज हर मना औज जात है बीत औज जात है बिरद पयो सूजे नहीं काल पहुँचियो आन कहो नानक नरबावरे क्यों न पदे भगवान तनदारा संपत सगल तनदारा संपत सगल जिन अपनी कर्मान इन में कछ संगी नहीं नानक साची जान नानक साची जान पतत उदाहरण पै हरम
हर अनाथ के नाथ, कहो नानक ते जानिए सदा बस्त तुम साथ। तन तन जे तो को दियूं, तन तन जे तो को दियूं, तास्यों ने हो न कीन, कहो नानक नर बावरे अब क्यों डोलत दीन, अब क्यों डोलत दीन। तन तन संपे सुख दियो अर जहनी के ताम, कहो नानक सुनरे मना सिमरत काहे नाराम। सब सुख दाता राम है, सब सुख दाता राम है, दूसर नाहिन कोई, कहो नानक सुन रे मना तेरे सिमरत गत होए, तेरे सिमरत गत होए। जे सिमरत गत पाये ते पजरे तैमीत, कहो नानक सुन रे मना औद कटत है नीत। पांच तत् को तन रचियो, पांच तत् को तन रचियो, जानो चतुरस जान जेहत उपजो नान का लीन ताहे मैं मान, लीन ताहे मैं कट कट में हर जू बसे संतन कहे उपकार, कहो नानक ते पद मना पौन दुत रह पार। सुख दुख जे परसे नहीं, सुख दुख जे परसे नहीं, लोभ मोह अभिमान, कहो नानक सुन रे मना सो मूरत भगवान, सो मूरत भगवान। उस्तत निंदिया आए दे कंचन लोह समान, कहो नानक सुन रे मना मुक्त ताहे तै जान। हरख सोग जागे नहीं,
हर्ख सोग जागे नहीं, बैल मीत समान को नानक सुन रे मना, मुकुत ताहे तैदान, मुकुत ताहे तैदान, हर्ख सोग जागे नहीं, अर्थ सोग जाके नहीं, बैरी मीत समान कहो नानक सुन रे मना, मुक्त ताहे तै जान, मुक्त ताहे तै जान, मुक्त ताहे तै जान। बाबा बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, बाबा बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, बाबा बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, जैसे राम नाम रव रही है, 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 बाबा रव रही है, जैसे राम नाम रव रही है, बाबा बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, संत
रहिए। कर रही है बाबा बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए। जैसे राम नाम रव रही है, जैसे राम नाम रव रही है, बाबा बोलना क्या कहिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आज का शब्द बहुत ही ज्ञान देने वाला है, बहुत बड़ा ज्ञान छिपा है इस शब्द में। मेरे धन गुरु नानक सच्चे पातशाह भाई बालाजी भाई मर्दाना जी से कहा कि आंखें बंद करो, उच्चारण किया सतनाम और प्रकट हुए हिमालय की पहाड़ियों में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मर्दाना पूछता है पातशाह यहां पर क्यों आए हैं। गुरु नानक पातशाह कहने लगे तुझे एक बहुत ही कमाई वाले ऋषि महापुरुष के दर्शन कराने आए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जिनकी कमाई अति की है पर रास्ता भटक गए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। निरंकार की तरफ से हुक्म हुआ है कि उसे सही रास्ता दिखाएं, इसलिए आए हैं। मर्दाना कहता है कहाँ है वो ऋषि। गुरु नानक पातशाह कहने लगे वो सामने गुफा दिखाई दे रही है ना, उस गुफा के अंदर वो तप कर रहे हैं कई सौ वर्षों से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पातशाह भाई बालाजी भाई मर्दाना जी उस गुफा के अंदर गए, अंदर से आवाज आ रही है, राम नाम के जाप की आवाज आ रही है।
पर कोई दिखाई नहीं दे रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। राम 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 पाशाह के राम नाम की आवाज तो आ रही है, इतनी मीठी जुड़ी हुई आवाज आत्मा से निकल रही है पुकार, पर महापुरुष महर्षि दिखाई नहीं दे रहे। गुरु नानक पाशाह कहने लगे वो अदृश्य रहते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशाह ने आवाज दी, दत्तात्रेदंग आदेश हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस ऋषि का नाम इतिहास में दत्तात्रेदंग आया है। गुरु नानक पाशाह ने दूसरी बार आवाज दी, दत्तात्रेदंग आदेश हो। जब तीसरी बार आवाज दी तो दत्तात्रेदंग प्रकट हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शरीर सूख चुका है, जटाएं आंखों के आगे आई हुई है, पर राम नाम की धुनी बोलते जा रहा है, बोलते जा रहा है। अंदर से आवाज आ रही है, मौन है, लब नहीं हिल रहे हैं, अंदर से आवाज चल रही है। उसने आंखें खोलकर गुरु नानक पाशाह की तरफ देखा, देखकर फिर आंखें बंद कर ली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मर्दाना कहने लगा, भाई बालाजी लिखाते हैं, भाई मर्दाना कहने लगा कि पाचा इसने आपका सत्कार नहीं किया, आगे से जवाब नहीं दिया। गुरु नानक पाशा कहने लगे, इसीलिए तो रास्ता दिखाने इसे आए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा उससे वार्तालाप करने लगे, जबकि वो कोई जवाब नहीं दे रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट गुरु नानक पाशाह उससे बातें कर रहे हैं, पर वो जवाब नहीं दे रहा। आखिर में जब कुछ समय बीता तो वो कलप कर चिढ़ कर बोला कि देखने में तो कोई पीर लगते हो। गुरु नानक पाशाह से कहता है, देखने में तो कोई पीर लगते हो, आपका काम है मौन रहकर नाम जपना और आप बातें करते जा रहे हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपने वाले संतों का काम है कि मौन धारण कर लें और नाम जपते जाएं, क्योंकि बातें करेंगे तो नाम कब जपेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशाह कहने लगे, चुप है चुप न हो वही जय लाए रहा लिवतार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जपजी साहब जी की बाणी में ये पंक्तियां हैं गुरु नानक पाशाह की, के चुप है चुप न हो वही जय लाए रहा लिवतार, के रसना के जबान से चुप करने से, सिमरन करने से भी मन चुप नहीं होता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन को शांति नहीं मिलती। दत्तात्रेय दंग, क्या तेरा मन शांत है? कई सौ वर्षों से तू नाम जप रहा है मौन धारण करके, तेरा जवान तो चुप है, तू छिप कर बैठा है दृश्य होकर, पर क्या तेरा मन शांत है?
दत्तात्रेय दिन चुप। कहने लगा ठीक है, मन शांत अभी तक नहीं हुआ, पर सारे शास्त्र सारे वेद ये कहते हैं कि चुप करके नाम जपो, मौन धारण करके, मैं वही तो कर रहा हूं। अगर बातें करेंगे तो जाप कभी करेंगे। गुरु नानक पातशाह ने यहां पर शब्द उच्चारण किया कि जाप ऐसा जप के जपे जपे अजप्पा हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जाप ऐसा जप के जपे जपे अजप्पा हो जाए। दत्तात्रेय दिन कहने लगा क्या ऐसा हो सकता है? इसका भाव यह था कि ऐसा जाप जप कि तू बात भी कर रहा हो वो जाप बनना हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दत्तात्रेय दिन कहने लगा कि यह अवस्था भी होती है? गुरु नानक पाशा कहने लगे होती है। तू यहीं पर अटक कर बैठा है, छिप कर बैठा है, हमें निरंकार ने भेजा है। तू सोच रहा है कि तू चुप करके अकेला गुफा में बैठ के तप कर रहा है, नीचे दुनिया में आग लगी हुई है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोग भटके पड़े हैं, लोग गुनाहों में लीन हैं, नीचे जा उन्हें सही रास्ता दिखा, ये तपा सिर तप है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक ने निरंकार ने तुझे इतनी सिद्धियां बख्शी हैं, इतनी शक्तियां बख्शी हैं, उनका उपयोग कर, सदउपयोग कर, नीचे जाकर भटके हुए लोगों को सही रास्ता दिखा। दत्तात्रेय दिन कहने लगा मैं नीचे चला जाऊं, ये तप कैसे हो गया? एक एक सवाल साथ संगत जी कितना कीमती है। गुरु नानक पातशाह ने समझाया, ये वचन बाबा नंद सिंह जी के भी लिखे हुए हैं। कहते हैं बड़ा मुश्किल है नाम जपना अकेले बैठकर, बहुत मुश्किल, पर उससे हजार गुना ज्यादा मुश्किल है लोगों के बीच में बिचर कर लोगों को नाम जपाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अकेले नाम जपना बड़ा रसदायक काम है, जिसको गुरु मेहर कर दे वो आनंद में बैठकर नाम जप सकता है, पर अपना आनंद छोड़कर लोगों के बीच में जाकर उनकी निंदा, उनकी उस्तत सहकर, उनकी गालियां सुनकर भी बीच में रहकर उनको नाम जपाना, ये तपा सिर तप है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि जब नीचे उतरेंगे संगत के बीच में जाएंगे, कोई बुरा कहेगा कोई भला कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन लिखे हुए हैं, तपा सिर तप है। पुराने जमाने में तप पता क्या होता था? ऋषि मुनि क्या करते थे? अत के गर्मियों के दिन है, आग जलाकर बीच में बैठ जाते थे, अपने शरीर को तपाते थे और सिमरन करते थे। सतयुग त्रेता युग और द्वापर में यह तप था, पर कल युग में गुरु नानक पाशा कहते हैं तपा सिर तप है नाम जपना और संगत को जपाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सर्दियों के समय ऋषि मुनि बर्फ के अंदर बैठकर सिमरन करते थे, ये तप होता था, अपने शरीर को तकलीफ देना। बाबा नंद सिंह जी महाराज कहते हैं शरीर का तकलीफ तो छोटी है, दूसरों के कड़वे वचन सहार लेना, आगे से जवाब नहीं देना, ये तपा सिर तप है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तपों का सिर है ये तप। तो यही बात कबीर जी यहाँ पर समझा रहे हैं। दत्तात्रेय दिन गुरु नानक पातशाह के चरणों में गिर पड़ा, रास्ता मिल गया, कैसी अवस्था भी है कि बात करते हुए भी नाम चल सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यही शब्द कबीर जी समझा रहे हैं। एक एक पंक्ति कमाल की है। पहली पंक्ति क्या है? बाबा बोलना क्या कही है, हे वाहेगुरु हे निरंकार मुझे बता मैं कौन से बोल बोलूं, क्या बोलूं जिससे मेरा मन राम नाम में जुड़ा रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बातें भी मैं करूं पर मेरा मन राम के साथ जुड़ा रहे, मैं क्या करूं? तो समझाते हैं पाचा एक एक पंक्ति। संत मिले किच सुनिए कहिए, मिले असंत हम लोगों को गुरबानी में कि कैसा जीवन जिए, कैसे बोल बोलें कि मन हमेशा राम के में नाम में जुड़ा रहे, बातें भी करें। तो समझाते हैं अगर तुझे कोई संत मिले,
अगर तुझे कोई संत मिले, नाम जपने वाला मिले, गुरु की बात करने वाला मिले, तो किछ सुनिए कहिए। गुरु नानक पाशा समझाने लगे, पता आना चाहिए हमें कहां पर चुप रहना है, कहां पर बोलना है। मौन धारण करने की जरूरत नहीं है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कम बोलना बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी, पर जहां पर बोलना चाहिए वहां पर बोलना चाहिए, जहां पर चुप रहना चाहिए वहां पर चुप रहना चाहिए। संत मिले किछ सुनिए, देखिए कितनी डिटेल में बताया है। अगर कोई संत मिले पहले सुन, पहले बोल मत। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। संत मिले किछ सुनिए फिर कहिए। मिले असंत, अगर कोई ऐसा आदमी मिल जाए जो गुरु की बात नहीं, फालतू बातें करेगा, यहां वहां की निंदा करेगा, मस्त कर रही है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। चुप हो जा, चुप कर जा, ये है समय चुप करने का, और वो है समय बोलने का। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। संत मिले किछ सुनिए कहिए, मिले असंत मस्त कर रही है, मस्त कर रही है। संतन स्यों बोले उपकारी। अगर तू संतों के साथ बात करेगा, जब बोलना चाहिए संत मिले तो किछ सुनिए कहिए, तो क्या होगा, तेरा स्वभाव उपकारी बन जाएगा। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। संतन स्यों बोले उपकारी, मूर्ख स्यों बोले झक मारी। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। अगर तू मूर्ख के साथ बातें करेगा, जो निंदा करेगा, जो तेरी, बड़ा आसान है सात संगत जी, वाणी कहती है, जिस मिलिए मन होए आनंद सो सतगुर कहिए। नाम जपने वालों को पांच मिनट बातें करोगे आपका मन शांत हो जाएगा। जिससे बात करके मन शांत हो जाए समझ लो इससे बात करनी चाहिए, और जिससे बात करके मन परेशान हो जाए समझ लो जक मारने वाली बात है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कहाँ बोलना है, कहाँ चुप करना है, रास्ता बताया है। संतन स्यो बोले उपकारी, मूर्ख स्यो बोले चख मारी, बोले चख मारी, बोलना क्या कहिए।
बोलत बड़े बिकारा, ज्यादा बोलने से क्या नुकसान होता है। जो लोग ज्यादा बातें करते हैं, ज्यादा बोलते हैं, फालतू बोलते हैं, उनके अंदर विकार बढ़ने शुरू हो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाणी तीन काल सत है, आद सच जुगाद सच है भी सच, नानक होसी भी सच। ज्यादा बातें करने से अंदर विकार भरने शुरू हो जाते हैं, चुप रहने से विकार कम होने शुरू हो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर कहाँ बोलना है कहाँ नहीं पता चल चुका है। तालमेल बिठाना आना चाहिए, तालमेल कि कहाँ पर कितनी जरूरत है। संत मिले इस बात को याद रखिए, किच सुनिए कहिए, मिले असंत मस्त कर रही है। ये है मौन धारण करने का वक्त, जब कोई मूर्ख मिल जाए। Thank you.
कहो कबीर कबीर कहो कबीर कहो कबीर कबीर छूछा घट कहो कबीर छू छा घट बोले। कबीर जी बर्तन का एग्जाम्पल दे रहे हैं यहाँ पर कि खाली बर्तन ज्यादा आवाज करता है। हर से बोलिए धन गुरना। कहे कबीर छू छा घट बोले भरिया होए सो कबहू न डोले। जो बर्तन अंदर से खाली होगा वो आवाज ज्यादा करता है, जो भरा होगा वो आवाज कम करता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी कहते हैं जो इंसान फालतू बातें करते हैं ज़्यादा बोलते हैं वो अंदर से खाली होते हैं, और जिनके अंदर ज्ञान भर गया होता है ज्ञान हो गया होता है वो कम बोलते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। छू छा घट बोले कहो कबीर छू छा घट बोले भरिया होए सो कबहू ना डोले। भरा हुआ बर्तन डोलता नहीं। ये पानी के टैंकर चलते हैं ना, अगर आधा टैंकर हो ना बहुत ध्यान से चलाना पड़ता है, ब्रेक मारो तो गाड़ी पलटने का डर होता है क्योंकि आधी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डोलने का डर होता है, और अगर टैंकर पूरा भरा हुआ हो तो डोलने का डर नहीं रहता क्योंकि अंदर से हिलता नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी समझा रहे हैं कितने तरीके से हमें समझा रहे हैं कि कितना बोलना चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा बोलना क्या कही है मैं कैसी बातें करूं जैसे राम नाम रव रही है। कि मैं बातें तो करूं पर मेरे अंदर से राम नाम का सिमरन की जो धुनी है वो बंद ना हो। संत मिले किछ सुनिए कही है मिले असंत मस्त कर रही है। Oh,
बाबा बोलना क्या कहिए, बोलना क्या कहिए, जैसे राम नाम रव रहिए, जैसे राम नाम रव रहिए। पातशाही दसवीं कवियो बाज बेनती चौपाई हमरी करो हाथ दे रचा, पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमार, अपना जान करो व्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो, आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा, सेवक सिख सब कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए, सब रन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा, और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या, जो पर चाहो सो तुम ते पाऊं सेवक सिख हमारे तारी है, जन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है, अर्ध काल का त्रास नवरी है जो सदा हमारे पछा, यस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखन हारे, साहिब संत साहिब दीन बांधु दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता, काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा, सकल काल का किया तमासा जमन काल जो की शिव कियो, वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा, नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो, देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा, सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी, सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो, सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला, सब पर कृपा दृष्ट कर भूला संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान है, कट कट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा, प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क कर तो कब हो, जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने बोझ उतार, तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम, निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ, तांका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप भेदा, तांको कर पान अनुमान महा मूढ़ कछ भेद न जाने, महान देव को कह तो सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव, आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो तुमरा लखा न जाए पसारा, कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा, रंग पयोराव कई पोपा अंडज जेरज से तज कीनी, कुछ खान बहो रच दी कहूं कुल राजा अब बैठा, समट प्यो संक्रिय बैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव, आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो, त्योहार सिख संगरो दुष्ट जिते उठवते उत पाता, सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे, जिनके दुष्ट दुखत हव मरे पुरख जवन पग परे तिहारे, जिनके तुम संकट सब तारे
जो कल को एक बार ताके काल निकटने रक्षा हुई ताए सब काला दृष्टि अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्टन जाए निहरो ताके ताप तनक मो हरो और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छे सके न कोई एक बार जिन तुम्हें समारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग के हित में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ मुबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग के हित में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ मुबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख ते ले ओ राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुर का पाया से जिसे की मन वजिया बाधाया राग रतन परवार परिया शब्द गावन सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर ता तेरे सब कुछ है जिसे सोपावे सच्चे सैल क्या ना इंगर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार साच नाम आधार मेरा जिन भुक्का सब गवाइया कर सान सुख मन आए बसिया जिन इच्छा सब पूजाइया सगले सूरे सुनते पुनीत कहते पवि सतगुरु रे अपर पूरे बिनवंत नानक गुरु चरण लागे वाजे अनहर तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया वाहे गुरु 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 वाहे गुरु
आया गए मशक्कत काल नानक ते मोहे उले खेती छोटे नाल। बोलो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह फतेह वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह वाहिगुरु जी का वाहिगुरु जी की फतेह। जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा Oh.
शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी की। वाहिगुरु जी एक ओंकार सतनाम करता पुरख निरभाउ निरवैर अकाल मूर्त अजूनी साहिबां गुरप्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है पी सच नानक होसी पी सच। सोचै सोच न होवई जे सोची लख वार। चुपै चुप न होवई जे लाए रहा लिवतार। भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया भार। सहस सियाणपा लख हो हिता इक न चलै नाल। केव सचियारा होइया केव कूड़ा तुटै पाल। हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल। हुक्मी होवन आकार हुक्म ना कहया जाई। हुक्मी होवन जीय हुक्म मिलै वडियाई। हुक्मी उत्तम नीच हुक्म लिख दुख सुख पाइया है। इक ना हुक्मी बख्शी सिख हुक्मी सदा पवाइया है। हुक्मै अंदर सब को बार हुक्म ना कोय। नानक हुक्मै जे बुझै ता होमै कह न कोय। गावै को ताण होवै किसै ताण। गावै को दात जाने नीसाण। गावै को गुण वडियाईया चार। गावै को विद्या विखम विचार। गावै को साज करे तन खेह। गावै को जीय लै फिर देह। गावै को जापै दिसै दूर। गावै को वेखै हादरा हदूर। कथरा कथी न आवै तोट। काथे काथ कथी कोटी कोट कोट। देदा दे लैंदे थक पाहे। जुगा जुगंतर खाही खाहे। हुक्मी हुक्म चलाए राह। नानक विकसै वे परवाह। साचा साहिब साच नाहे। भाख्या पाव अपार। आखै मंगै देह दे। दात करे दातार। फेर के अगै रखी है जित दुसै दरबार। मुहाओ के बोलन बोली है जित सुन तरे प्यार। अमृत वेला सच ना ओढ़ियाई विचार। करमी आवै कपड़ा नदरी मोख द्वार। नानक एवै जानिया सब आपे सचियार। थापिया ना जाए कीता ना होए। आपे आप निरंजन सोए। जिन सेव्या तिन पाया मान। नानक गाविया गुणी निदान। गाविया सुनिया मन रखिया पाओ। दुख पर हर सुख कर लै जाए। गुरमुख नारंग गुरमुख वेदंग गुरमुख रहया समाई। गुर ईसर गुर गोरख ब्रह्मा गुर पार्वती माई। जे हौ जाना आखा नाही कहना कथनो न जाई। गुरा एक देह बुझाई सब ना जिया का एक दाता सो मैं विसर न जाई। तीर्थ नावा जे तिस भावा विण भाणे के नहाए करी। जेती सेठो पाई वेखा विण करमा के मिलै लई। मत विच रतन जवाहर माणिक जेक गुर की सिख सुनी। गुरा एक देह बुझाई सबना जिया का एक दाता सो मैं विसर न जाई। जे जुग चारे आर जा होर दसूनी होए। नवा खंडा विच जानिया नाल चलै सब कोए। चंगा नाव रखाए कै जस कीर्त जग ले। जे तिस नदर न आवई ता बात ना पुछै के। कीटा अंदर कीट कर दोसी दोस तरे। नानक निर्गुण गुण करे गुणवंतिया गुण दे तिहा कोई न सुझई। जे तिस गुण कोय करे। सुनया सिद्ध पीर सुरनाथ सुनया धरत तबल आकाश। सुनया दीप लो पाताल सुनया पोहे न सुखै काल। नानक भगता सदा विगास हो सुनया दूख पाप का नास हो। सुनया ईश्वर वर्मा इंदो सुनया मुखसा लहण मंदो। सुनया जोग जुगत तन भेद सुनया शास्त्र सिमरत वेद। नानक भगता सदा विगास हो सुनया दूख पाप का नास हो। सुनया सत संतोख ज्ञान हो सुनया अठ सठ का इसनान हो। सुनया पढ़ पढ़ पावै मान हो सुनया लागै सहज ध्यान हो। नानक भगता सदा विगास सुनया दुख पाप का नास। सुनया सरा गुणा के गाह। सुनया सेख पीर पातशाह। सुनया अंधे पावै राह। सुनया हाथ होवै असगाह। नानक भगता सदा विगास सुनया दुख पाप का नास। मने की गत कही न जाए जे को कह पिछे पछताए। कागद कलम लिखण हार मने का बह कर विचार। ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए। मन्नै सुरत होवै मन बुद्ध है। मन्नै सगल भुण की सुध है। मन्नै मोह चोटा न खाए। मन्नै जमकै साथ न जाए। ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए। मन्नै मार्ग ठाक न पाए। मन्नै पत्स्यों पर गुड़ जाए। मन्नै मग न चलै पंथ। मन्नै धर्म से तीसन बंध। ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए। मन्नै पावै मोख द्वार। मन्नै परवारै साधार। मन्नै तरै तारे गुरसिख। मन्नै नानक पवै न भिख। ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए।
ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਭਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰੇ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨਾ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਇਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਓ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਦ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਅਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾ ਨਾਓ ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੇ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰ ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹ ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾਉ ਜਾਣੈ ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ ਆਗਾ ਸਾਇਆ ਆਗਾਸ ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼ ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ ਇਹ ਵੱਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ ਕੇਤੇ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਏ ਖਾਏ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਮਾਣ ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ
ਆਖੇ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੇ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੇ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਬਖਿਆਣ, ਆਖੇ ਬਰਮੇ ਆਖੇ ਇੰਦ, ਆਖੇ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਵਿੰਦ, ਆਖੇ ਈਸਰੇ ਆਖੇ ਸਿੱਧ, ਆਖੇ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੇ ਦਾਨਵ ਆਖੇ ਦੇਵ, ਆਖੇ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੇ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਦਾਖ ਨ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੇ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਨ ਏਕ ਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸੱਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੁਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹੇ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਏ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ, ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ, ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਨ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾਇਓ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ, ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ, ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ, ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ, ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ, ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ, ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ, ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ, ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ,
ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਰਾਲ ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ ਜਿਨਕੋ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਘਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਜੋ ਗਰਾਊਂਡ ਫਲੋਰ ਪਰ ਮਰੀਜ਼ ਬੈਠੇ ਹੈ ਬਾਹਰ ਸੇ ਆਏ ਹੈ ਹੋਸਪਿਟਲ ਸੇ ਉਹਨੇ ਯੇ ਪੇਪਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ ਦੀਏ ਜਾਏ ਵੋ ਵਾਂਝੇ ਨਾ ਰਹਿ ਜਾਏ। ਇੱਕ ਬਾਤ ਯਹਾਂ ਪਰ ਦਾਸ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਿ ਜੋ ਸ਼ਬਦੋਂ ਕਾ ਜਾਪ ਦਾਸ ਕਰਾਨੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਦੂਸਰਾ ਕੋਈ ਵੀ ਬੈਠਾ ਹੋਗਾ ਨਾ ਆਪ ਮੇ ਸੇ ਵੀ ਕੋਈ ਤੋ ਵੀ ਇਹ ਵਹੀ ਚਮਤਕਾਰ ਕਰੇਗੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣੇ ਸੇ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਕਹਿਣੇ ਕਾ ਭਾਵ ਇਹ ਇਸ ਲਈ ਦੇਹ ਅਰੋਗ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ ਹਮਾਰੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਕਰਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਇਹ ਇਸ ਲਈ ਹੋਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀ ਤਾਕਤ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕਈ ਲੋਕ ਆਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਦੇਹ ਅਰੋਗ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਹਮ ਆਏਗੇ ਯਹਾਂ ਪਰ, ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ, ਇਹ ਆਪਕੀ ਭਾਵਨਾ ਸੇ ਹੋਗੀ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਜੈਸੀ ਜੈਸੀ ਭਾਵਨਾ ਤੈਸਾ ਤੈਸਾ ਫਲ। ਗੁਰੂ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਹਮੇ ਸੁਣਨੇ ਕੀ ਮਨ ਜੋੜ ਕਰ ਜਪਨੇ ਕੀ ਸੁਮਤ ਬਖਸ਼ੇ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ। ਆਓ ਅਬ ਮਨ ਬਿਰਤਿਆ ਇਕਾਗਰ ਚਿਤ ਕਰ ਲੀਜੀਏ, ਪੀਠ ਸਿੱਧੀ ਕਰ ਲੀਜੀਏ, ਸਾਵਧਾਨ ਹੋ ਜਾਈਏ ਬਿਲਕੁਲ। ਔਰ ਸੇਵਾਦਾਰੋ ਸੇ ਬੇਨਤੀ ਕਿਸੀ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਹੋਣੇ ਦੇ, ਕਿਸੀ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕਾ। ਗੁਰੂ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨ ਇਕਾਗਰਚਿਤ ਹੋ ਜਾਏ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਿਹਰ ਕਰਕੇ ਹਮਾਰਾ ਮਨ ਆਪਣੇ ਚਰਨੋਂ ਸੇ ਜੋੜ ਲੇ। ਮੇਰੇ ਦੇਹ ਮੇ ਵੀ ਰੋਗ ਹੈ, ਇਸਕੀ ਦੇਹ ਮੇ ਵੀ ਰੋਗ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਹਮ ਸਭ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕੋ ਛੋਟੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਸੇ ਕੋ ਬੜੀ। ਗੁਰੂ ਮਿਹਰ ਕਰੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕੀ ਮਿਹਰ ਕੇ ਬਿਨਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਇਤਨੀ ਸੰਗਤ ਰਾਤ ਕੋ ਜੁੜੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸੰਗਤ ਮੇ, ਸਤ ਸੰਗਤ ਮੇ, ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕੀ ਮਿਹਰ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪਰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼। ਆਓ ਸਭ ਮਿਲ ਕਰ ਪੜ੍ਹੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਪਹਿਲੇ 13 ਵਾਰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਕਾ ਜਾਪ, ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇਨ ਸ਼ਬਦੋਂ ਕਾ ਜਾਪ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈ ਪਹੁ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈ ਪੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈ ਪੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ
निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच धन गुरु नानक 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 बाणी गुरु बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे बाणी गुरु बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे गुरबाणी कहे गुरबाणी कहे सेवक जन माने सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे तीने ताप निवारण हारा निवारण हारा दुख हंता दुख हंता सुख रास सुख रास तीने ताप निवारण हारा निवारण हारा दुख हंता सुख रास सुख रास ताको विघन ना को लागे जाकी प्रभ आगे अरदास आगे अरदास
ताको बिघन ना को लागे जा की प्रभ आगे अरदास तीने तापन वारण हारा दुख हंता सुखरास ताको बिघन ना लागे जाके प्रभु आगे अरदास ताको बिघन ना को लागे बिघन ना को लागे जाके प्रभु आगे अरदास मलार महला चौथा हे गोविंद हे गोपाल हे दयाल लाल हे गोविंद हे गोपाल हे दयाल लाल प्राण नाथ अनाथ सखे दीन दर्द निवार हे समरथ अगम पूरन मोह माया धार अंधकूप महापयान नानक पार उतार बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे कोर दुख्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं महाभिख्यातं कोर दुख्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं महाभिख्यातं मिटंत सगल सिमरंत हर नाम नानक जैसे पावक कासक पसमंग करोत नानक जैसे पावक कासक पसमंग करोत घोर दुख्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं महाविख्यातं मिटंत सगल सिमरंत हर नाम नानक जैसे पावक पौड़ी लल्ला लावो औखद जाहू दुख दर्द तह मिटह खिनाहू दुख दर्द तह मिटह खिनाहू दुख दर्द
दुख दर्द तह मिटहे खिनाहू नाम औखद जह हृदय हितावे ताहे रोग सुपने नहीं आवे हर औखद सब घट है भाई गुर पूरे बिन विध ना बनाई गुर पूरे संजम कर दिया नानक तौ फिर दुख ना थिया नानक तौ फिर दुख ना थिया नानक तौ फिर दुख ना थिया बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे सलोक दीन दर्द दुख पंजना कट कट नाथ अनाथ शरण तुम्हारी आयो नानक के प्रभ साथ शरण तुम्हारी आयो नानक के प्रभ साथ दीन दर्द दुख पंजना कट कट नाथ अनाथ शरण तुम्हारी आयो नानक के प्रभु साथ शरण तुम्हारी आयो नानक के प्रभु साथ भैरो महल्ला चौथा उठत सुखिया बैठत सुखिया भाव नहीं लागे जहाँ ऐसे बुझिया राखा एक हमारा स्वामी राखा एक हमारा स्वामी सगल घटा का अंतर जामी रहाओ सोए अचिंता जाग अचिंता जहाँ कहाँ प्रभ तू वर्तन्ता घर सुख वसिया बाहर सुख पाया कहो नानक गुरु मंत्र दिरड़ाया घर सुख वसिया बाहर सुख पाया कहो नानक गुरु मंत्र दिरड़ाया बाणी गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे एक आस हर मन रखो एक आस राखो मन माहे एक आस राखो मन माहे एक आस
आस राखो मन माहे राखो मन माहे सर्व रोग नानक मिट जाहे नानक मिट जाहे सर्व रोग नानक मिट जाहे एक आस राखो राखो मन माहे सर्व रोग नानक मिट जाए सोरठ महल्ला पंजवा सोरठ महल्ला पंजवा गए कलेश रोग सब नासे रोग सब नासे प्रभु अपने कृपा धारी प्रभु अपने कृपा धारी आठ पहर आराधो स्वामी पूरन घाल हमारी हर जियो तू सुख संपत रास हर जियो तू सुख संपत रास राख लेहो भाई मेरे को प्रभ आगे अरदास राख लेहो भाई मेरे को प्रभ आगे अरदास जो मांगो सोई सोई पावो अपने खसम भरोसा अपने खसम भरोसा कहो नानक गुर पूरा भेटेओ मिटेओ सगल अंदेशा बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे अनेक उपावी रोग ना जाए अनेक उपावी रोग ना जाए रोग मिटे हर औखद लाए रोग मिटे हर औखद लाए अनेक उपावी रोग ना जाए रोग ना जाए रोग मिटे हर औखद रोग मिटे हर औखद ला राग बिलावल महला पंजवा दुपदे कर पंजवा एक ओंकार सतगुर प्रसाद अवर उपाव सब त्यागया दारू नाम लया अवर उपाव सब त्यागया दारू नाम लया दारू नाम लया ताप पाप
आप पाप सब मिटे रोग सब मिटे रोग शीतल मन भया शीतल मन भया गुर पूरा आराध्या आराध्या सगला दुख गया सगला दुख गया राखन हारे राखिया राखन हारे राखिया अपनी करमया अपनी करमया गुरपुरा आराध्या गुरपुरा आराध्या सगला दुख गया सगला दुख गया राखन हारे राखिया राखन हारे राखिया अपनी करमया अपनी करमया बाहां पकड़ बाहां पकड़ प्रभु काट्या प्रभु काट्या कीना अपनया सिमर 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 मन तन सुखी सिमर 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 मन तन सुखी नानक निर्भया नानक निर्भया नानक निर्भया नानक निर्भया बाणी गुरु बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे गुरबाणी कहे सेवक जन माने सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे गुरपुरे कृपा करी काट्या दुख रोग गुरपुरे कृपा करी काट्या दुख रोग मन तन शीतल सुखी भया प्रभ ध्यावन जोग मन तन शीतल सुखी भया प्रभ ध्यावन जोग गुरपुरे कृपा मन तन मन तन शीतल मन तन शीतल बिलावल महला पंजवा बिलावल महला पंजवा रोग मिटाया आप प्रभ रोग मिटाया आप प्रभ उपजा सुख शांत वड प्रताप अचरज रूप हर कीन्ही दात गुरु गोविंद कृपा करी राख्या मेरा भाई हम तिसकी शरणागति जो सदा सहाई हम तिसकी शरणागति जो सदा सहाई रहाओ बिरथी कदे ना हो वही जन की अरदास बिरथी कदे ना हो वही जन की अरदास नानक जोर गोविंद का पूरन गुणतास बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने
सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे सोरठ महल्ला पंजवां सोरठ महल्ला पंजवां सिमर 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 गुर सतगुर अपना गुर सतगुर अपना सगला दुख मिटाया सगला दुख मिटाया सिमर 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 गुर सतगुर अपना गुर सतगुर अपना सगला दुख मिटाया सगला दुख मिटाया ताप रोग ताप रोग गए गुर बचनी गए गुर बचनी मन इच्छे फल पाया ताप रोग गए गुर बचनी मन इच्छे फल पाया फल पाया सिमर सिमर गुर सतगुर अपना सगला दुख मिटाया सगला दुख मिटाया सगला दुख मिटाया सगला दुख मिटाया ताप रोग गए गुर बचनी मन इच्छे फल पाया मन इच्छे फल पाया मन इच्छे फल पाया सोरठ महल्ला पंजवां सोरठ महल्ला पंजवां बख्शिया पार ब्रह्म परमेश्वर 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 सगले रोग बिदारे सगले रोग बिदारे गुरपुरे की सरणी उबरे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे हर जन सिमरिया नाम आधार हर जन सिमरिया नाम आधार ताप उतारिया सतगुर पूरे अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार रहाओ सदा आनंद करे मेरे प्यारे सदा आनंद करे मेरे प्यारे हर गोविंद गुर राखिया वड़ी वड़ियाई नानक करते की वड़ी वड़ियाई नानक करते की साच शब्द सत भाख्या साच शब्द सत भाख्या साच शब्द सत भाख्या धन गुरु नानक सत श्री अकाल धन गुरु नानक धन गुरु नानक
दास तो हाथ जोड़कर बेनती करेगा, इन शब्दों का जाप हर रोज किया कर, हर रोज। जब ये सीडी बन जाए तो इन शब्दों को सोते समय अपने पास लगाकर सुना करो। ये एक दिन का नहीं, 5 दिन का है, ये महापुरुषों के वचन है, 5 दिन। ये कोई इस प्रकार, जिस प्रकार से आज सबने मन वृत्तियां एकाग्रचित करके सुना है, गाया है, गावी है, सुनिए मन रखिए भाव, इस प्रकार सुन लेंगे गुरु मेहर करेगा, हम सबके तन मन और आत्मा तीनों आरोग्य हो जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कहते हैं ना तीने ताप निवारण हारा, 3 प्रकार के ताप होते हैं, एक तन के रोग, एक मन के रोग और एक आत्मा के रोग, जो जन्म जन्मांतरों से हमारी आत्मा को लगे हुए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये तीनों प्रकार के रोग मिट जाएंगे गुरु नानक की अगर नजर हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और उसकी नजर पाने का तरीका क्या है, गावीए सुनिए मन रखिए पाओ, दुख पर हर सुख घर ले जाए। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आइए अब 2 पंक्तियां पढ़े और समाप्त। दुख पर हर सुख घर ले जाए, दुख पर हर सुख घर ले जाए, गावी है कर ले जा।